কাণ্ডে ধৃত সিভিক ভলেন্টিয়ার সঞ্জয় রায়কে দোষী সাব্যস্ত করল শিয়ালদা আদালত শনিবার সকাল থেকেই বাংলা সহ গোটা দেশের নজর ছিল এই নির্দেশের দিকে অবশেষে দীর্ঘ সওয়াল জবাব শেষে সবার বক্তব্য শুনে সঞ্জয় রায়কেই দোষী সাব্যস্ত করলেন বিচারক অনির্বাণ দাস কিন্তু আদালতের এই রায়ে খুশি নন আন্দোলনকারী জুনিয়র চিকিৎসকরা এই ঘটনায় আর কে কে জড়িত কি ঘটেছিল সেদিন কুড়ি মিনিটের মধ্যে বহিরাগত একজন সেমিনার হলে প্রবেশ করে তরুণী চিকিৎসককে ধর্ষণ ও নৃশংসভাবে হত্যা করতে পারে এই তত্ত্ব মানতে জুনিয়র নারাজ চিকিৎসকরা এই তত্ত্ব না চিকিৎসকের বাবা মাও করে তরুণী চিকিৎসকের হত্যাকাণ্ডের সঙ্গে টালা থানার ওসি অভিজিৎ মন্ডল এবং আরজিকরের তৎকালীন অধ্যক্ষ সন্দেপ খোসও জড়িত বলে দাবি করেন জুনিয়র চিকিৎসকরা তারা বলেন ये हम लोग का जो बात है जो हम लोग का जो बात है हम लोग का या कुछ क्वेश्चंस हम लोग रखे थे जो इस घटना के साथ कितना परसेंट कितना परसेंट जुड़ा हुआ है वो आंसर आना चाहिए जो मल्टीपल पर्सन हम लोग पहले से ही बोल रहा है जो सीबीआई का टाइम फ्रेम आप देखेंगे चार बजे और संजय राय घुसा है ट्वेंटी मिनट के अंदर ये सब क्या है तो ये पॉसिबल है ट्वेंटी मिनट के अंदर हॉस्पिटल का एक बाहर का आदमी और सेमिनार रूम में घुस के ये करेगा ये आंसर नहीं हुआ का जो रिपोर्ट उसमें भी सामने आया है यहाँ पर मल्टीपल डीएनए मिला है तो ये आंसर नहीं मिला है और सीबीआई जो सीसीटीवी फुटेज है उसमें देखा गया है सीसीटीवी फुटेज में सिक्सटी एट परसेंट उधर से घुसा है तो ये सिक्सटी एट परसेंट के अंदर सिर्फ एक पर्सन संजय राय को सिर्फ आइडेंटिफाई कर पाया तो ये क्या लगता है जो संजय जो सीबीआई है वो कोलकाता पुलिस का आग से इस केस को देखा है प्रेस कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं किया है तो ये एक, एक, जो है ये प्रॉपर जजमेंट प्रॉपर जो इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ है तो हम लोग डिसअपॉइंटेड है इस क्वेश्चन का जो आंसर है जब तक नहीं मिलेगा लड़ाई चलेगा अगर संजय राय दोषी है उसको पनिशमेंट होना चाहिए पर हम लोग का आंसर कौन देगा तो ये आंसर नहीं मिला हम लोग हम लो का तो हम लोग को लड़ाई चलेगा देखिए हम लोग किसके पास जाएंगे जस्टिस के लिए हम लोग सुप्रीम कोर्ट तक तो गया है तो हम लोग का पास एक ही ऑप्शन है जो सच बात है जो इसका जो लॉजिक है हम लोग का बात के पीछे तो हम लोग उसको पब्लिक के ऊपर रखेंगे और हम लोग को लड़ाई चलेगा और जो प्रेशराइज करेंगे सीबीआई के ऊपर वो संदीप घोष और टाला थाना उसी को छोड़ दिया पहले बोला पहला चार्जशीट में जो एविडेंस टेम्परिंग हुआ है हाशअप हुआ है इसके साथ टावा थाना का उसी अभिजीत मंडल और संदीप घोष जुड़ा हुआ है पर उसको छोड़ दिया गया है तो क्यों छोड़ा क्यों आपको अरेस्ट किए और क्यों छोड़ दिए ये जो आंसर है ये आंसर को नहीं मिला है तो ये एक क्लियर एविडेंस है सीबीआई न्यूट्रली ये ये जो इन्वेस्टिगेशन नहीं किया है और उसके ऊपर ही जजमेंट हुआ है जो हम लोग पहले दिन से बोल रहा है जे वो आउटसाइड द अर्जी एक पर्सन है से एक सिविक वॉलंटियर है हाउ से एंटर द मेडिकल कॉलेज एंड डू दिस लाइक ऑफ क्राइम एविडेंस टेम्पर हुआ है इन्वेस्टिगेशन हासप हुआ है डिस्ट्रक्शन हुआ है ये सीबीआई प्राइमरी चार्जशीट में मेंशन किया है तो अगर ये हुआ है तो ये किसके लिए हुआ है तू सेफ संजय राय how can we believe in this incident that so we can't believe it we believe still in this case so many criminal and so many culprits are roaming around the uh, environment so please arrest all the culprits and uh, they are आप लोग उसके विचार uh, का ओदिन में लाइए और उस हिसाब से जो सजा होगा वो दीजिए मतलब larger जो conspiracy है लार्जर जो इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस है वो आपको लाना पड़ेगा प्रथम থেকেই আন্দোলনকারী চিকিৎসकों ने दबी थी তরুণী চিকিৎসককে ধর্ষণ ও খুনের ঘটনায় সঞ্জয় রায় একা দোষী নন বাকি দোষীদের গ্রেফতারের দাবিতে কলকাতার রাজপথ উত্তাল হয়েছে রাজ্য জুড়ে প্রতিবাদ আন্দোলন সংগঠিত হয়েছে এবার আরজি করে তরুণী চিকিৎসকের ধর্ষণ ও খুনের মামলায় আদালতের রায় নিয়েও অসন্তোষ প্রকাশ করেছেন জুনিয়র চিকিৎসকরা সোমবার সঞ্জয় রায়ের কি সাজা ঘোষণা করে শিয়ালদা আদালত এবং শিয়ালদা আদালত আরও কাউকে কাঠগড়ায় তোলে কিনা এখন সেটাই দেখার অপেক্ষায় দেশবাসী ব্যুরো রিপোর্ট ওয়ান ইন্ডিয়া বাংলা